الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم سامعین کرام, جیسا کہ آپ کو بتایا گیا کہ اسلام اور فیملی پلاننگ کے موضوع سے متعلق گفتگو کرنے کے لیے مجھے حکم دیا گیا ہے. یہ موضوع خالص فقہی موضوع ہے اور یہ موضوع ایک ایسا موضوع ہے کہ موجودہ زمانے میں اس موضوع کے سلسلے میں بہت ساری کوتاہیاں پائی جاتی ہیں. اور اگر یہ کہا جائے کہ موجودہ زمانے میں جو موضوعات کثرت کے ساتھ جو مسائل پیش آتے ہیں, یہ مسئلہ ان مسائل میں سے ہے, لیکن شریعت کا حکم کیا ہے اس کے سلسلے میں, وہ حکم نہ جاننے کی وجہ سے ہم میں سے بہت سارے لوگ, ہمارے سماج اور معاشرے میں بہت سارے لوگ اس موضوع کے سلسلے میں کوتاہیوں کے شکار ہیں. لہذا اس مسئلے سے متعلق ہماری شریعت کا کیا موقف ہے, ہماری شریعت کی کیا رائے ہے, اللہ رب العالمین کا کیا حکم ہے, اس کو جاننا ہمارے لیے بہت ضروری ہے. موضوع میں داخل ہونے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ دو بنیادی اصول ہماری شریعت کا اور ہماری شریعت کے احکام سے متعلق دو بنیادی اور اہم اصول ہم سمجھ لیں, تاکہ اس موضوع کو سمجھنا ہمارے لیے زیادہ آسان ہو. پہلا اصول یہ ہے کہ ہماری شریعت کے جو احکام ہیں وہ احکام قیامت تک کے لیے ہیں, اور ہماری شریعت کے احکام کے اندر اتنی مرونت ہے, اتنا لچیلا پن ہے کہ یہ احکام ہر طرح کے حالات میں ہماری رہنمائی کرتے ہیں. کیسے بھی حالات ہوں, مشکل حالات ہوں, آسان حالات ہوں, پریشانی ہو, تکلیف ہو, آرام اور آشائش ہو, ہر طرح کے حالات کا حل ہماری شریعت کے احکام کے اندر موجود ہیں. یہ پہلا اصول ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے. دوسرا اصول یہ ہے کہ ہماری شریعت کے جو احکام ہیں وہ احکام مصالح اور مفاسد پر مبنی ہیں, جس کو فقہا کی اصطلاح میں کہتے ہیں جلب المصالح و تکثیرها و درء المفاسد و تقلیلها. اس کا معنی یہ ہے کہ ہماری شریعت میں جتنے بھی احکام ہیں ان تمام احکام کا مقصد مصالح کو حاصل کرنا, حاصل ہونے کے بعد ان کو مزید حاصل کرنا, اور جو چیزیں ان مصالح کے راستے میں رکاوٹ بن رہی ہیں ان چیزوں کو دور کرنا, مفاسد سے بچنا, اور اگر مکمل بچ پانا ممکن نہ ہو تو انہیں کم سے کم کر دینا. یہ ہماری شریعت کا اصول ہے. سامعین کرام, ہماری شریعت کے جو احکام ہیں وہ پانچ مقاصد کی حفاظت کے لیے آئے ہیں. شریعت کا کوئی بھی حکم ان پانچ مقاصد سے خارج نہیں ہے. شریعت کا پہلا مقصد ہے دین کی حفاظت کرنا, دوسرا مقصد ہے انسانی جان کی حفاظت کرنا, تیسرا مقصد ہے نسل کی حفاظت کرنا, چوتھا مقصد ہے عقل کی حفاظت کرنا, پانچواں مقصد ہے مال کی حفاظت کرنا. دنیا کے اندر کوئی حکم نہیں ہے جو ان پانچ مقاصد سے باہر ہو. تو ہماری شریعت کے اہم مقاصد میں سے, بنیادی مقاصد میں سے ایک مقصد ہے نسل انسانی کی بقا اور اس کی حفاظت کرنا. اور ہماری شریعت نسل انسانی کی حفاظت اور اس کی بقا کی ضمانت دو طریقوں سے لیتی ہے. ایک کو کہا جاتا ہے الحفظ من جانب الوجود, اور دوسرے کو کہا جاتا ہے الحفظ من جانب العدم. یعنی ہماری شریعت نے نسلوں کی حفاظت کرنے کے لیے ان تمام اسباب اور وسائل کے اختیار کرنے کا حکم دیا ہے جن کے ذریعہ سے نسل انسانی کی حفاظت کی جا سکے. وہیں پر دوسری جانب ان تمام چیزوں سے روکا ہے جس سے نسل انسانی کو خطرہ ہے, جو نسل انسانی کو بڑھنے اور پھلنے پھولنے کے راستے میں رکاوٹ ہے ان تمام چیزوں سے روکا ہے. سامعین کرام,
आज का जो हमारा मौजू है वो इसी से मुताल्लिक है, हिफ्जुन नस्ल से मुताल्लिक। आप सभी जानते हैं कि फैमिली प्लानिंग का मतलब क्या होता है। फैमिली प्लानिंग का मतलब होता है नस्ल इंसानी की अफजाइश को रोक देना, या तो मुकम्मल तौर से रोक देना या वक्ती तौर से रोक देना, उसकी कई सूरतें हैं। और नस्ल इंसानी की अफजाइश को रोकने की जो तारीख है वो बहुत पुरानी है, बल्कि बहुत सारे माहिरीन इज्तिमाइयात ने लिखा है कि तकरीबन 19वीं सदी कबले मसीह से ये चीज जारी है। और हम सब जानते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी ये चीज मौजूद थी, लेकिन इसको कानूनी हैसियत हासिल नहीं थी। जमाने जाहिलियत के अंदर अरब अपने बच्चों को कत्ल कर देते थे, बेटियों को जिंदा दरगोर कर देते थे। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर आयत नाजिल फरमाई और इस काम से मना फरमाया। तो बहरहाल कहने का मतलब यह है कि नस्ल इंसानी की अफजाइश को रोकने का जो रिवाज है वो बहुत पुराने जमाने से है, लेकिन फर्क यह है अब में और तब में कि पहले यह मुनज्जम अंदाज में नहीं होता था और इसको कानूनी हैसियत हासिल नहीं थी समाज और मुआशरे के अंदर। मौजूदा जमाने के अंदर ये तकरीबन 1798 में एक यूरोपीय मुअल्लिफ है, उसका नाम है थॉमस रॉबर्ट ने 1798 में एक मजमून लिखा। उस मजमून का खुलासा ये था कि दुनिया की जो आबादी है वो बहुत तेजी के साथ बढ़ रही है। हर 25 साल में दुनिया की आबादी दो गुना हो जा रही है, जबकि दुनिया के अंदर खाने पीने के जो वसाइल हैं वो वसाइल महदूद हैं, और उन वसाइल के बढ़ने की जो रफ्तार है वो आबादी के बढ़ने की रफ्तार से बहुत कम है। लिहाजा फैमिली प्लानिंग जरूरी है, वरना अनकरीब एक ऐसा वक्त आएगा कि दुनिया भूखों मरने लगेगी। तो थॉमस रॉबर्ट ने पूरी दुनिया को यह खौफ दिलाया कि अगर हमने आबादी पर कंट्रोल नहीं किया तो पूरी दुनिया के अंदर गजाइत का की कमी पैदा होगी और एक तूफान बर्पा हो जाएगा। और उसने खौफ का ऐसा जाल बिछाया कि इस जाल के अंदर अच्छे अच्छे फंसते चले गए। और इस तरह से फैमिली प्लानिंग की जो नई और मौजूदा शक्ल है उसका वजूद हुआ। सामने कराम, फैमिली प्लानिंग से मुतालिक हमारी शरीयत का हुक्म जानना इसलिए जरूरी है कि मौजूदा जमाने में बहुत सारे मुसलमान भी इसके अंदर मुलव्वस हैं। फैमिली प्लानिंग से मुतालिक हमारी शरीयत का क्या मौकिफ है, इसमें हम कोई दो टोक बात नहीं कर सकते। क्यों? इसके अंदर तफसील हमको करना पड़ेगा, क्योंकि फैमिली प्लानिंग की कई किस्में हैं और फैमिली प्लानिंग के कई असबाब, कई अगराज मकासिद होते हैं। लिहाजा फैमिली प्लानिंग की जो किस्में हैं उन किस्मों के इख्तलाफ की वजह से या अगराजो मकासिद के मुख्तलिफ होने की वजह से फैमिली प्लानिंग का हुक्म हमारी शरीयत में बदलता रहेगा। तो आइए कदरे इख्तिसार के साथ हम जानने की कोशिश करते हैं कि फैमिली प्लानिंग की कौन कौन सी किस्में हैं और उन किस्मों का हमारी शरीयत के अंदर क्या हुक्म है। बुनियादी तौर से फैमिली प्लानिंग की तीन किस्में हैं। फैमिली प्लानिंग की पहली किस्म यह है जिसको फुकहा की इस्तेलाह में मनउल हमल कहा जाता है। मनउल हमल यानी इब्तदान किसी इंसान की शादी हुई, अभी बच्चों की विलादत की इब्तदा नहीं हुई थी और उसने हमल होने से रोक दिया, कोई ऐसा तरीका अख्तियार किया कि उसकी बीवी को आइंदा कभी हमल नहीं होगा, उसको बच्चे नहीं चाहिए। तो फैमिली प्लानिंग की एक शक्ल यह है कि इब्तदा ही से, शादी के बाद से ही हमल को कैंसिल कर दिया जाए, हमें बच्चे नहीं चाहिए। यह पहली शक्ल है, पहली किस्म है फैमिली प्लानिंग की। फैमिली प्लानिंग की दूसरी किस्म यह है कि शादी के बाद, कुछ बच्चों की विलादत के बाद इंसान ये सोचे कि अब मेरे दो बच्चे, चार बच्चे हो गए हैं, अब आगे मुझे बच्चे नहीं चाहिए, अब वो फैमिली प्लानिंग करवा ले कि और कोई ऐसा तरीका और रास्ता इख्तियार करे कि आइंदा उसकी बीवी को हमल नहीं होगा। तो पहली और दूसरी किस्म में फर्क यह है कि पहली किस्म में इब्तदान कोई भी बच्चा नहीं है और शुरू से फैमिली प्लानिंग करवा लिया। दूसरी किस्म का मतलब यह है कि शुरू में चंद बच्चों की विलादत हुई, उसके बाद फैमिली प्लानिंग करवाया गया कि अब आइंदा कभी भी बच्चे नहीं होंगे।
और फैमिली प्लानिंग करने के जो तरीके हैं वो बहुत मारूफ हैं, उनकी तफसील में मैं जाना नहीं चाहता हूं। खुलासा ये है कि कोई भी ऐसा तरीका अख्तियार किया जाए कि आइंदा मुस्तकबिल में दायमी तौर से कुल्ली तौर से हमल का इम्कान खत्म हो जाए, इन दोनों किस्मों का ये खुलासा है। हमारी शरीयत का इसके मुतालिक क्या हुक्म है? तो ये जो फैमिली प्लानिंग की ये जो दोनों किस्में हैं, इसके अगराजो मकासिद, लोगों के अगराजो मकासिद अलग अलग होते हैं और उन अगराजो मकासिद को देखते हुए उस पर हुक्म लगाया जाएगा। अगर फैमिली प्लानिंग इसलिए करवाई जा रही है कि मौसूक डॉक्टरों ने, मोतबर डॉक्टरों ने बताया कि अगर इस औरत को हमल हुआ तो इस औरत की जान को खतरा है, इसकी जान नहीं बचेगी, और इसकी वजह से फैमिली प्लानिंग करवा दिया गया, उसका चाहे रहम मादर को निकलवा दिया गया या कोई ऐसी दवाई दी गई कि अब जो उसको कभी आइंदा बच्चे पैदा नहीं होंगे या कोई भी तरीका इख्तियार किया गया, बहरहाल डॉक्टरों के मशवरे से कि अगर इस औरत को हमल हुआ तो इसकी जिंदगी खतरे में है, अगर इस वजह से फैमिली प्लानिंग करवाई जा रही है तो हमारी शरीयत का हुक्म यह है कि यह फैमिली प्लानिंग करवाना जायज है। और इसके बहुत सारे अस्बाब हैं, इसकी बहुत सारी दलीलें हैं। इसकी पहली दलील तो यह है कि हमारी शरीयत में एक कायदा है कि अदरूरात तबीहुल महदूरात। इसका माना यह है कि जो चीजें हमारी शरीयत के अंदर असलन हराम हैं लेकिन मजबूरी की हालत अगर आ जाए, इस्तेरार की हालत अगर आ जाए, तो हमारी शरीयत उस हराम काम के करने की हमको इजाजत देती है। तो असलन तो नस्ल कुशी करना, नस्ल को रोकना, नस्ल की अफजाइश को बढ़ने से रोकना, यह हमारी शरीयत में हराम था, लेकिन चूंकि उस औरत की जान जाने वाली थी लिहाजा यहां पर फैमिली प्लानिंग करना यह जायज होगा। इसी तरह से एक कायदा है हमारी शरीयत के अंदर कि अगर दो मसाले आपस में मुतआरिज हों, जैसा कि मैंने बताया कि हमारी शरीयत में पांच मकासिद और मसाले हैं, अगर उन पांचों में से दो का आपस में टकराव हो रहा हो तो हम देखेंगे कि किस मकसद का मर्तबा ऊंचा है, किस मसलहत का मर्तबा ऊंचा है। तो यहां पर जो है एक तरफ मकसद है तनासुल का, नस्ल को बढ़ाने का, दूसरी तरफ मकसद है जान को बचाने का, और हिफ्जुन नफ्स ये हिफ्जुन नस्ल पर मुकद्दम है, लिहाजा ऐसी सूरत में फैमिली प्लानिंग करवाना जायज होगा। इसी तरह से एक कायदा है कि अल मुहाफजतु अलल असल मुकद्दमतुन अलल मुहाफजा अलल फरा, यानी असल की हिफाजत करना फरा की हिफाजत करने पर मुकद्दम है। तो मां असल है, पहले मां को बचाया जाएगा, बच्चे को बाद में। इसी तरह से एक और कायदा है कि इदा आदल फरो अलल असल बिल इब्ताल फल फरो यकून बातिलन। इसका मतलब भी वही है कि अगर फरा की वजह से असल बातिल हो रहा हो तो उस फरा को छोड़ दिया जाएगा, फरा को बातिल करार दे दिया जाएगा। तो यहां पर मां की जान जाने वाली थी, लिहाजा ऐसी सूरत में फैमिली प्लानिंग करवाना जायज होगा। इसी तरह से एक और फिकही कायदा है कि इदा तदर्रर अल असल बिल फरए वजब तकदीम मसलहत अल असल अला फरएहि। इसका भी तकरीबन यही माना है कि अगर फरा की वजह से असल को नुकसान पहुंच रहा हो तो फरा को छोड़ दिया जाएगा और असल को इख्तियार कर लिया जाएगा। तो इन असबाब की बिना पर, इन अदिल्ला की बिना पर अगर किसी औरत की जान जाने वाली हो हमल की वजह से तो उसके लिए फैमिली प्लानिंग करवाना ये जायज होगा। तो ये पहला सबब हुआ फैमिली प्लानिंग करवाने का। अगर औरत की जान को खतरा ना होने के बावजूद भी कोई फैमिली प्लानिंग करवा रहा है तो उसका फैमिली प्लानिंग करवाने का क्या हुक्म है? औरत की जान को कोई खतरा नहीं है, उसके बावजूद भी वो फैमिली प्लानिंग करवा रहा है, उसको बच्चे नहीं चाहिए, तो हमारी शरीयत में इसका क्या हुक्म है? हमारी शरीयत में इसका हुक्म यह है कि यह हराम है, यह जायज नहीं है। अगर मां की जान को खतरा नहीं है उसके बावजूद भी फैमिली प्लानिंग करवा रहा है और आइंदा मुस्तकबिल में बच्चे पैदा होने के सारे रास्ते मसदूद कर दे रहा है तो यह हमारी शरीयत में जायज नहीं है, यह हराम है। इसकी पहली वजह यह है कि जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि हमारी शरीयत के जो पांच मकासिद हैं उनमें से एक बुनियादी मकसद है इंसानी नस्ल की हिफाजत करना, और हर वो चीज जो शरीयत के बुनियादी मकासिद से टकराए
उसका करना यह जायज नहीं है। इसका दूसरा सबब यह है, देखिए बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि मेरे पास दो बच्चे, तीन बच्चे, चार बच्चे हो गए, अब मुझे आगे बच्चे नहीं चाहिए। तो भाई मैंने चार बच्चों के जरिए तो से नस्ल बढ़ाया, अब मुझे आगे बच्चे नहीं चाहिए। तो जैसा कि मैंने शुरू में जिक्र किया है कि सिर्फ मसालेह को हासिल करना हमारी शरीयत का मकसद नहीं है, बल्कि मसालेह की तकदीर भी हमारी शरीयत का मकसद है। और आइंदा मुस्तकबिल में वो बच्चे पैदा होने के रास्ते बंद कर दे रहा है, लिहाजा ये शरीयत के मकासिद की मुखालफत है और ऐसा करना ये जायज नहीं होगा। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए और उन्होंने आपसे कहा कि एक औरत है, वो मुझे पसंद है, बहुत अच्छी है, दीनदार है, अखलाकमंद है, मैं उससे शादी करना चाहता हूं, लेकिन मसला यह है कि उसको बच्चे नहीं पैदा होंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फिर उससे शादी मत करो। आपने आगे फरमाया तज़व्वजू अल-वदूद अल-वलूद फ़इन्नी मुकाफिरुन बिकुम अल-उमम, ऐसी औरत से शादी करो जो कसरत के साथ बच्चे पैदा करने वाली हो, क्योंकि क़यामत के दिन जब मेरी उम्मत की तादाद ज्यादा होगी तो मैं उस पर फख्र करूंगा। तो अगर कोई फैमिली प्लानिंग करवा रहा है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस की भी वो मुखालफत कर रहा है। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दों को खसी होने से और तबत्तुल इख्तियार करने से मना किया। खसी होना तो मारूफ है, तबत्तुल इख्तियार करने का मतलब औरतों से दूरी बना लेना, मुझे औरतों की ख्वाहिश नहीं है, मैं दूर रहूंगा, अल्लाह की इबादत करूंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया। तबत्तुल और इख्तिसा से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों मना फरमाया, इसकी इल्लत क्या थी, इसकी वजह क्या थी? इसकी वजह यह थी कि इसके अंदर शरीयत के बुनियादी मकासिद की मुखालफत है। तो जिस तरह से तबत्तुल और इख्तिसा के अंदर शरीयत के बुनियादी मकासिद की मुखालफत है, उसी तरह से फैमिली प्लानिंग के अंदर भी शरीयत के मकासिद की मुखालफत है, लिहाजा ये करना जायज नहीं होगा। इसकी और बहुत सारी दलीलें हैं, वक्त कम है, मैं उन्हें छोड़ते हुए आगे बढ़ता हूं। बहुत सारे लोग फैमिली प्लानिंग इसलिए करवाते हैं, जैसा कि मैंने शुरू में जिक्र किया कि जिसने फैमिली प्लानिंग का फिक्रा दिया था, ये थ्योरी जिसने लोगों के सामने पेश किया था, उसने लोगों को फकरो फाका से डराया था। तो इस जमाने में भी बहुत सारे लोग फैमिली प्लानिंग इसलिए करवाते हैं, वो कहते हैं कि मैं गरीब हूं और मैं इस्तेताद नहीं रखता हूं इतने बच्चों को पालने की, तो फकरो फाका के खौफ से वो फैमिली प्लानिंग करवाते हैं। तो अगर कोई आदमी फकरो फाका के खौफ से फैमिली प्लानिंग करवाता है तो इसका क्या हुक्म है? सही बात यह है कि अगर कोई फकरो फाका की वजह से फैमिली प्लानिंग करवाता है तो यह जायज नहीं है, सरासर हराम है। मुझे किसी एक भी फकीह का, किसी एक भी आलिम का यह कौल नहीं मिला कि फकरो फाका या फकरो फाका के खौफ की वजह से फैमिली प्लानिंग करवाना जायज हो। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन पैदा करने वाला है, वही रोजी देने वाला है, वही पालनहार है। अगर वो आपको बच्चे देगा तो उन बच्चों की रोजी का इंतजाम अल्लाह रब्बुल आलमीन करेगा। अगर आप सोच रहे हैं कि इन बच्चों को कौन खिलाएगा, तो गोया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ आप बदगुमानी कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर जगह जगह कहा है कि दुनिया के अंदर जो भी जानदार है सबको रोजी मैं देने वाला हूं। तो अगर आप सोचते हैं अगर मेरे पास बच्चों की कसरत होगी तो उनको खिलाए पिलाएगा कौन, तो गोया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ आप बदगुमानी कर रहे हैं। इसी तरह से अगर कोई ये समझता है, किसी के दिमाग में ये कीड़ा है कि जो बच्चे हैं उनको खिलाने पिलाने वाला मैं हूं, अगर कोई ये सोचता है कि बच्चों को खिलाने पिलाने वाला मैं हूं, तो ये शिर्क है, क्योंकि हम सिर्फ असबाब हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमको सबब बनाया है और मुसब्बिब अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात है, और सबब बजाते खुद मुअस्सिर नहीं होती है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से सबब मुअस्सिर होती है। अगर कोई समझ रहा है कि सबब फी नफ्से ही मुअस्सिर है, या वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात जो कि मुसब्बिब है, अगर उससे गाफिल होकर के सबब पर कुल्ली एतमाद करता है, तो ये शिर्क है, और बसा औकात ये शिर्के अकबर के दर्जे में यह चीज दाखिल हो जाती है। अब आप अंदाजा लगाइए, हमारे मुआशरे में बेशतर लोग फैमिली प्लानिंग इसीलिए करवाते हैं कि सोचते हैं कि बच्चों के खाने पीने का, पढ़ाई लिखाई का इंतजाम कैसे होगा। अगर कोई ऐसा सोच करके फैमिली प्लानिंग करवाता है तो इस बात का भी खतरा है कि वो शिर्के अकबर के अंदर वाके हो जाए। इसी तरह से एक बात जिसका जमीनी हकायक से ताल्लुक है
ये थॉमस रॉबर्ट जिसने डरवाया था लोगों को आज से 100 150 200 साल पहले कि दुनिया के अंदर भुखमरी आ जाएगी आबादी बढ़ने की वजह से, आप सब लोग बताइए कि क्या दुनिया की आबादी हर साल बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही है? और अगर आज से 10 20 50 साल पहले आप निगाह डालें तो आज से 10 20 50 साल पहले लोगों के हालात जिंदगी कैसे थे, उनकी जिंदगी का खाने पीने का पहनने ओढ़ने का घर बनाने का मेयार क्या था और आज मेयार क्या है? अगर आप इस पर गौर करेंगे तो आपके लिए वाजे हो जाएगा कि वो झूठा दावा था, वो झूठा दावा था। अगर किसी मुल्क के अंदर या दुनिया के अंदर अगर आबादी बढ़ती है तो आबादी का बढ़ना ये फकर फाका का सबब नहीं होता है। बहुत सारे लोग सोचते हैं बल्कि हुकूमतें भी यही समझती हैं कि अगर आबादी बढ़ रही है तो इससे लोगों के अंदर गरीबी और भुखमरी आएगी, लेकिन हकीकत यह है कि फकर फाका का सबब आबादी का बढ़ना नहीं है, फकर फाका का सबब है करप्शन, फकर फाका का सबब है दुनिया के अंदर जो वसाइल मौजूद है उन वसाइल का सही इस्तेमाल ना होना, फकर फाका का सबब है निजामे इक्तिसाद का सही ना होना, फकर फाका का सबब है बेरोजगारी, फकर फाका का सबब है मुल्क के अंदर चंद लोगों का मुल्क की पूरी दौलत के पर कब्जा कर लेना, ये फकर फाका का सबब है। फकर बल्कि अफरादी कुव्वत तो एक बहुत बड़ी कुव्वत होती है जी। आप चीन को देख लीजिए, इस वक्त चीन की आबादी दुनिया में सबसे ज्यादा है, चीन इस वक्त सुपर पावर के दौर में है। अगर अगर आबादी का बढ़ना फकर फाका का सबब होता, ये बिल्कुल ये दावा बातिल हो चुका है, झूठा हो चुका है और पूरी दुनिया इस बात को जानती है। बहुत सारे लोग फैमिली प्लानिंग इस गरज से करवाते हैं, वो कहते हैं कि बच्चों की तरबियत कैसे करूंगा, ठीक है माल का इंतजाम अल्लाह रब्बुल आलमीन करेगा लेकिन बच्चे ज्यादा हो जाएंगे तो तरबियत कैसे करूंगा। शेख इब्न उसैमीन इस बारे में लिखते हैं कि बच्चों की तरबियत भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से रोजी है, तो अगर कोई इस बारे में फिक्रमंद है तो वो भी सुए जन का शिकार है। आप कोशिश कीजिए, मेहनत कीजिए, तौफीक देना अल्लाह रब्बुल आलमीन का काम है। इसी तरह से बहुत सारे लोग इसलिए फैमिली प्लानिंग करते हैं, बहुत सारी औरतें वो नहीं चाहती हैं कि उनका जो जिस्मानी ग्लैमर है, उनकी जो खूबसूरती है, वो खूबसूरती खत्म होने पाए, अपनी खूबसूरती की हिफाजत करवाने के लिए वो फैमिली प्लानिंग करवाती है। तो आपको ये बात समझना चाहिए कि जैसा कि मैंने जिक्र किया कि हमारी शरीयत के कुछ मकासिद हैं, कुछ मसाले हैं, अगर वो मसाले आपस में टकराएंगे तो जिस मसलहत का दर्जा ऊंचा है उसको मुकद्दम किया जाएगा। खूबसूरती असलन ये मकासिद जरूरिया में ये चीज आती ही नहीं है, खूबसूरती का ताल्लुक मसाले तहसीनिया और तकमीलिया से है, और जबकि नस्ल की हिफाजत करना ये मकासिद जरूरिया से इसका ताल्लुक है। इसलिए अगर कोई जिस्मानी ग्लैमर को, जवानी को बरकरार रखने के लिए कोई फैमिली प्लानिंग करवाता है तो ये भी सरासर हराम है। फैमिली प्लानिंग की मैंने दो किस्में जिक्र की, पहली किस्म में कोई भी बच्चा पैदा किए बगैर फैमिली प्लानिंग करवा लेना, दूसरी किस्म में मैंने कहा कि चंद बच्चे पैदा करने के बाद हमेशा हमेश के लिए हमल को रोक देना। एक तीसरी किस्म भी है फैमिली प्लानिंग की। फैमिली प्लानिंग की वो जो तीसरी किस्म है उसमें क्या होता है कि दो बच्चे मान लीजिए पैदा हुए, दो बच्चों के बाद आदमी चाहता है कि मैं एक साल दो साल तक गैप लूं, एक दो साल गैप करने के बाद फिर विलादत का सिलसिला शुरू करूंगा। इसको फुकहा की इस्तिलाह में तंजीमुन नस्ल कहते हैं, यानी नस्ल को मुनज्जम करना। इसमें ऐसा कोई तरीका अख्तियार नहीं किया जाता है जिसमें हमेशा हमेश के लिए हमल होना बंद हो जाए, बल्कि वक्ती तौर से एक दो साल के लिए गैप किया जाता है। तो हमारी शरीयत में इसका क्या हुक्म है? मुख्तसर अंदाज में अगर ये फैमिली प्लानिंग भी डॉक्टरों के मशवरे से किया जा रहा है, डॉक्टरों ने कहा कि औरत को मुसलसल हमल हो रहा है, अगर मुसलसल हमल होगा तो औरत की जान को खतरा है, अगर इस तरह डॉक्टरों की राय हो तो ऐसी सूरत में यहां पर हमल को कुछ दिनों तक के लिए रोक देना ये जायज ही नहीं बल्कि वाजिब है। और अगर कोई इसलिए फैमिली प्लानिंग करवा रहा है या चंद दिनों के लिए हमल के सिलसिले को रोक रहा है कि हम सभी जानते हैं कि जिस औरत को मुसलसल बच्चे पैदा होते हैं वो औरत बीमार रहने लगती है, कमजोर हो जाती है, छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनको संभालना मुश्किल हो जाता है, बच्चों को तकलीफ होती है, मां को तकलीफ होती है, बसा अवकाश शौहर को तकलीफ होती है, दुनिया भर के मसाइल होते हैं। औरत जब
हमल और विलादत के मरहले से गुजरती है तो उसको कुछ दिन संभलने में लगता है, लेकिन अगर कोई औरत ऐसी है कि दोबारा उसको फौरन फिर हमल हो जा रहा है, संभलने का मौका भी नहीं पा रही है, अगर इस परेशानी के से बचने के लिए चंद दिनों के लिए जब तक कि वो नॉर्मल हालत में ना आ जाए, अगर वो फैमिली प्लानिंग करवा रही है तो चंद दिनों के लिए फैमिली प्लानिंग करवाना उसके लिए जायज होगा। क्योंकि हमारी शरीयत में जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि कोई हालत ऐसी नहीं है जिसका हल हमारी शरीयत के अंदर मौजूद नहीं है। एक कायदा है कि अलमशक्का तजलिबु तैसीर, इसका मतलब यह है कि जब आपके ऊपर कोई ऐसी मशक्कत आने लगे जिसको बर्दाश्त करना आपके बस की बात नहीं है तो हमारी शरीयत आपको आसानी देती है। अब इन परेशानियों की, चूंकि वो औरत हमेशा के लिए तो हमल रोक नहीं रही है, चंद दिनों के लिए रोकना चाहती है, तो अगर चंद दिनों के लिए रोकना चाहती है, जब उसकी वो परेशानियां दूर हो जाएंगी, जब हालात नॉर्मल हो जाएंगे तो दोबारा वो हमल का सिलसिला शुरू करेगी। अगर इसलिए फैमिली प्लानिंग करवाई जा रही है तो ऐसी सूरत में फैमिली प्लानिंग करना ये जायज है। और अगर कोई फकरो फाका की वजह से सोच रही है दो दो तीन तीन साल का गैप करके करेंगे तो बच्चे कम पैदा होंगे तो हमें खर्चा कम करना होगा, अगर ये सारी नीयत है या जिस्मानी ग्लैमर को बाकी रखना ये नीयत है तो ऐसी सूरत में फैमिली प्लानिंग करना जायज नहीं होगा। गोया कि जायज किस सूरत में है, फैमिली प्लानिंग करना जायज इस सूरत में है कि उस औरत को मशक्कत हो कंटिन्यू करने में, और चंद सालों के लिए या जितने दिनों का मशवरा डॉक्टर लोग दे रहे हैं उतने दिनों के लिए हमल को अगर रोकना चाहती है तो रोक सकती है, वरना फैमिली प्लानिंग करवाना जायज नहीं है। तो ये मुख्तसर अंदाज में फैमिली प्लानिंग की किस्में और किन अगराजों मकासी से की वजह से फैमिली प्लानिंग करवाई जाती है और उसकी रोशनी में हमारी शरीयत का क्या हुक्म है ये हमने बयान किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अपने दीन की समझ अता फरमाए और उसके मुताबिक हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसे ही फायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें ताकि आपके लिए जरियाए नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।